लेकिन भाई अगर आप वीडियो बना रहे हो ना तो सोच रहे हो भाई आपको आपके एरिया के लोग सपोर्ट करेंगे, तो भाई नको नहीं करेंगे भाई, कभी नहीं कर सकते भाई। वो लोग सोचते हैं भाई अगर मैंने इसकी वीडियो लाइक कर दी या फिर शेयर कर दी तो भाई हम उससे आगे बढ़ जाएगा, ये आगे निकल जाएगा, इस वजह से भाई कोई सपोर्ट नहीं करता। तो किसी से उम्मीद मत रखना भाई, मैंने भी अब उम्मीद करनी छोड़ दी है। और भाई मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि जो भी लोग वीडियो बना रहे हो भाई बनाते रहो, एक ना एक दिन भाई आएगा जब दिन तुम्हारा होगा। लोग मजाक उड़ा रहे हैं, उड़ाने देना भाई, एक दिन तुम अपना दिन खुद लाओगे। बस मेहनत मत छोड़ना भाई, मैं भी काफी सालों से लगा हुआ हूँ भाई।